दोस्तों, हमें और आपको कितनी ज़्यादा सुखद यात्राएं करना पसंद है। तो आप और हम दोनों बोलेंगे, चिल्ला कर बोलेंगे, हमें सलग यात्रा करना पसंद है। एक बार ट्रेन पे बैठे तो लास्ट अपने डेस्टिनेशन पर ही उतरी। एक बार प्लेन पर बैठे तो लास्ट अपने डेस्टिनेशन पर ही उतरी। अच्छी बात है दोस्तों। पर कभी कभी ज़िंदगी में ट्रेन बदलना भी चाहिए। प्लेन बदल कर भी अपने डेस्टिनेशन पर पहुंचने की कोशिश कीजिए। क्या पता आपके लिए अच्छी संभावनाएं, अच्छी पॉसिबिलिटी ट्रेन में भी हो और प्लेन में भी हो और उस डेस्टिनेशन में भी हो। कठिन बात है दोस्तों, पर ध्यान दे दीजिए ज़रूर और कीजिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। धन्यवाद दोस्तों।